بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا محترم جناب صدر اجلاس ذمہ داران جماعت جامع مسجد مومن پورا کے ٹرسٹیان اور ذمہ داران بزرگان دین علماء کرام اور نوجوانان ملت اسلامیہ اور خواتین اسلام یہ میرے لیے خوشی کا موقع ہے کہ مجھ کو ملک کے نامور علماء کرام کے درمیان تھوڑی دیر خطاب کا موقع دیا گیا موضوع جو ہے وہ موضوع حقیقت میں طویل وقت کا تقاضا کرتا ہے لیکن اختصار کے ساتھ میں کوشش کروں گا کہ موضوع کی وضاحت کر کے اصلاح عقیدہ و رسوم میں تحریک اہل حدیث کے کردار پر آپ کے سامنے تھوڑی سی روشنی ڈال سکوں قرآن مجید و سنت رسول کی حقیقی داعی اور قرآن و سنت کی حقیقی ترجمان جماعت اہل حدیث جس کو دنیا کے مختلف علاقوں میں مختلف ناموں سے یاد کیا جاتا ہے کہیں یہ سلفیت کے نام سے موسوم ہے کہیں اس کو اہل حدیثیت کے نام سے کہیں وہابی تحریک اور دوسرے ناموں سے موسوم کیا جاتا ہے لیکن حقیقت یہ ہے کہ دنیا کی تنہا وہ جماعت جو قرآن مجید و سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سلف صالحین اور بالخصوص صحابہ کرام کے فہم پر سمجھتی ہی نہیں ہے بلکہ اس کے مطابق دعوت و تبلیغ بھی کرتی ہے اور ساری کمیوں کے باوجود اس کا دستور اس کا ضابطہ اس کا لائحہ عمل اس کا طرز زندگی اور اس کا جو بھی دستور ہے وہ قرآن و سنت اور سلف صالحین کے فہم پر مبنی ہے جماعت اہل حدیث وہ جماعت ہے جس کے سپہ سالاروں میں اور جس کی ترویج میں جس کی بنیاد میں خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام گرامی اور اسم گرامی اور سید الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصول اور دستور کے نتیجے میں اس جماعت کو دنیا کی تنہا اس جماعت سے موسوم کیا جانا چاہیے جس جماعت نے ہر دور میں تمام اٹھنے والے فتنوں کا صحیح انداز سے مقابلہ کیا قرآن و سنت کی روشنی میں اس کا دندان شکن جواب دیا قرآن و سنت کی روشنی میں انہوں نے دنیا کے کسی بھی خطے میں سانس لی ہو کہیں بھی زندگی گزاری ہو کہیں بھی تحریکیت کو قائم کیا ہو کہیں بھی تنظیم قائم کی ہو کہیں بھی لوگوں سے نبرد آزما ہوئے ہوں کہیں جماعت کے نام پر انہوں نے کوئی تنظیم بنائی ہو مساجد کا قیام کیا ہو مدارس کا قیام کیا ہو لوگوں سے تعلقات بنائے ہوں لیکن دنیا کے تمام خطوں میں اس جماعت جماعت اہل حدیث اور سلفی تنظیم کی سلفی تحریک کی یہ امتیازی خصوصیت رہی ہے کہ انہوں نے ہر دور میں بدعات و خرافات شرکیات اور ہر قسم کے غلط رسوم و رواج کے خلاف دندان شکن جواب دے کر کے ان چیزوں کے خلاف علم جہاد بلند کیا ہے جماعت اہل حدیث وہی جماعت ہے جس کے اولین سپہ سالاروں میں صحابہ کرام کا نام نامی ہم سننے کے بعد اس پر فخر محسوس کرتے ہیں صحابہ کرام نے کسی امام کی تقلید نہیں کی صحابہ کرام نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بنیادوں پر آپ کی آیات اور آپ کے دلائل کی بنیادوں پر آپ کی اتباع اور تقلید کی بنیاد پر آپ کی پیروی کی بنیاد پر آپ کی سیرت کی بنیاد پر آپ کی عادات اور عبادات کی بنیاد پر آپ کے احکام و مسائل کی بنیاد پر اس جماعت نے صحابہ کرام کی شکل میں جو پیغام دنیا کے سامنے عام کیا وہ خالص کتاب و سنت کا پیغام تھا قرآن مجید کا پیغام تھا سنت رسول کا پیغام تھا فہم سلف صالحین کا پیغام تھا اس جماعت کے پاس یہ خوبیاں ہیں کہ اس جماعت کے پاس کسی فقہ کی کوئی کتاب نہیں
इस जमात के पास इसके उलमाए किराम की राय नहीं, इस जमात के पास किसी इमाम या किसी मुज्तहिद की तकलीद नहीं। ये जमात अगर फैसला करती है तो कुरान मजीद के मुताबिक करती है, ये जमात अगर कोई फैसला करती है तो सुन्नत रसूल को फहमे सलफ सालहीन के मुताबिक सामने रख करके उसके मुताबिक दो टोक फैसला सुनाती है। इसके यहाँ फिकही आरा की बुनियाद पर फैसलों को तब्दील करने या फैसलों में उलझ जाने या इख्तिलाफों इंतशार पैदा करने की खूब भी नहीं पाई जाती। ये जमात दुनिया की तन्हा ऐसी जमात है जो कुरान और सुन्नत और सलफ़े सालहीन के फहम की बुनियाद पर जिंदगी गुजारती है। ये जमात अहले हदीस का एक मुख्तसर तारुफ है जिसके सिलसिले में अगर मुकम्मल तारुफ पेश किया जाए, मुकम्मल दास्तान बयान की जाए, मुकम्मल तारीख बयान की जाए तो इसके लिए पूरी पूरी शबें चाहिए, लेकिन उसके बावजूद इसका हक अदा नहीं किया जा सकता है। ये एक अलग मसला है कि मौजूदा दौर में इस जमात में बाज़ अगराज़ो मसादिद मकासिद या दुनियावी तमा और इसी तरह से दुनियावी मकासिद की तकमील के लिए थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव देखने भी नज़र आता है, लेकिन उसके बावजूद इस बात का दावा किया जा सकता है कि जमात की जितने धड़े हैं, जितनी तहरीकें हैं, जितनी तंजीमें हैं, जितनी जमईयतें हैं, ये सारी की सारी जमईयतें आपसी इख्तलाफात आपसी इंतशार के बावजूद कुरान और सुन्नत की दाई हैं, फहमे सलफ़े सालहीन की दाई हैं। इन सारे इंतशार और इख्तलाफ के बावजूद ये बिदआत को गवारा नहीं करते, सारे इख्तलाफात के बावजूद ये शिरकियात को गवारा नहीं करते, सारे इख्तलाफात के बावजूद ये गलत अंदाज के रसूम और रिवाज को तरवीज देने को गवारा नहीं करते। ये अगर मुत्तहिद हैं तो कुरान और सुन्नत की बुनियादों पर मुत्तहिद हैं, ये अगर मुत्तहिद हैं तो कुरान मजीद और सुन्नत रसूल के फहम पर मुत्तहिद हैं। इस वजह से हमको समझना होगा कि जमात अहले हदीस की हक्कानियत क्या है। आज नौजवान नस्ल को आमीन दफलदैन कहना ज़रूर आता है, लेकिन नौजवान नस्ल को ये हकीकत मालूम नहीं है, इस हकीकत से वाकफियत नहीं है कि जमात अहले हदीस का बातनी पैगाम क्या है, जमात अहले हदीस का हकीकी पैगाम क्या है, जमात अहले हदीस की बुनियादें क्या हैं, सलफियत की बुनियादें क्या हैं। आज नौजवानों को इन नज़ाकतों से वाकिफ कराने की ज़रूरत है, वो समझ सके कि कुरान मजीद हमसे कौन से मुतालबात करता है, वो भाप सकें कि सुन्नत रसूल के मुतालबात क्या हैं, वो समझ सकें और दुनिया के सामने पैगाम दे सकें कि फहमे सलफ़े सालहीन का तकाजा क्या है। उनके सामने ये हकीकतें हों कि हम जब चलें तो सुन्नत रसूल के मुताबिक चलें, ये हकीकतें हों कि हम सोएं या जागें तो सीरत रसूल के मुताबिक चलें, सोएं और जागें। उनके सामने ये हकीकत हो कि हम पानी पिएं, खाना खाएं, बेदार हों, चलें फिरें, बड़ों का एहतराम करें, लेन देन करें, तिजारत करें, दुनिया के कोई भी मामलात करें, तमाम के तमाम मामलात में इनके सामने सीरत रसूल का पाकीज़ा पैगाम बिल्कुल वाज़ेह होना चाहिए। इनको इन बुनियादों पर तरबियत दी जाए, इनको आगे बढ़ने के रास्ते दिखाए जाएं, इनको इन पर चलना सिखाया जाए, इनको बताया जाए कि माशरे की खुराफात के खिलाफ, बिदात के खिलाफ, शिरकियात के खिलाफ, गलत अंदाज के रसूम और रिवाज के खिलाफ इन लोगों को कौन सी कैफियत इख्तियार करके साबित कदमी के साथ इन लोगों का मुकाबला करना है। बिदात के खिलाफ आवाज़ उठानी है, रसूम और रिवाज के खिलाफ आवाज़ उठानी है, ये इनकी जिम्मेदारी है। और इस जिम्मेदारी को तमाम के तमाम अफराद को, पूरी जमात को, सारे उलमाए किराम को, सारे नुजमा और इसी तरह से सारे जिम्मेदारान को महसूस करना चाहिए और इसकी फिजा तैयार करनी चाहिए। अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह अपनी बाज़ किताबों के अंदर जिक्र करते हैं, फरमाते हैं कि आम तौर से मुतअल्लिका जो उलूम और इसी तरह से इबादात में जिन बिदआत का ज़ुहूर हुआ इस दुनिया के अंदर इस्लाम की बेअसत के बाद, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना, इस आयत करीमा के नुज़ूल के साथ दीन इस्लाम की तकमील फरमा दी, जिसकी बुनियाद पर इमाम दारुल हिजरत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं
कि इस आयत करीमा के नुजूल के बाद अगर किसी ने इस्लाम में किसी नई चीज को ईजाद किया, किसी नए रसूम और रिवाज को रिवाज दिया, तो गोया वो ये गुमान करता है, ये इत्तेहाम लगाता है, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खयानत की है। क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमा दिया है, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, हमने आज दीन को मुकम्मल कर दिया, नेमत इस्लाम तुम पर मुकम्मल कर दी और तुम्हारे लिए दीन इस्लाम को पसंदीदा दीन करार दे दिया। इस आयत करीमा के नुजूल के वक्त जो कुछ दीन था वही कयामत तक दीन रहेगा। जिन चीज़ों को अहकाम मसाइल के तहत जिक्र कर दिया गया था वही मसाइल कयामत तक दीन इस्लाम के अहकाम मसाइल रहेंगे, इनमें हज़्फ़ व इजाफे का इम्कान नहीं है। लिहाजा हज़्फ़ व इजाफा करने वाला गोया रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी पैगाम, जिसमें आपने हज्जतुल वदा में सहाबे इकराम से बार बार पूछा कि क्या मैंने दीन इस्लाम का पैगाम पहुँचा दिया, क्या मैंने पैगाम पहुँचा दिया, क्या मैंने पैगाम पहुंचा दिया, सहाबे इकराम ने एक जबान होकर के कहा कि हाँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शाहिद रहना, ए अल्लाह रब्बुल आलमीन तू गवाह रहना कि मैंने दीन के सारी की सारी चीज़ों तक सारी चीज़ों को तुम तक पहुंचा दिया है। अब इन चीज़ों के बाद अगर किसी ने दीन के नाम पर नई बात ईजाद कर ली तो गोया उसने ये इत्तेहाम लगाया कि नऊज़ु बिल्लाह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन बातों को छुपा रखा था, आज हम जाहिर कर रहे हैं। इन सवाब के कामों को मख्फी रखा था, आज हम जाहिर कर रहे हैं। इस वजह से हमको दीन इस्लाम की पूरी हक्कानियत को समझना होगा। तो शेखुल इस्लाम अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि खुलफाए राशिदीन और सहाबे इकराम के दौर के अखीर ही में उलूम के अंदर और इबादात के अंदर मुसलमानों के दरमियान बिदआत का वजूद शुरू हो चुका था। वो लोग बिदआत को अंजाम देते थे। इसी बुनियाद पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अहदे रिसालत में फरमाया फइन्नहु मन यइश मिनकुम बादी फसयर इख्तिलाफन कसीरा, कि तुम में से जो भी मेरे बाद जिंदगी गुजारेगा वो सुन ले कि उसको बहुत सारे इख्तिलाफात मिलेंगे, बहुत सारे इंतशार मिलेंगे, मसाइल में उलझने मिलेंगी। ऐसी सूरत में तुम लोग मेरी सुन्नत को, अल्लाह रब्बुल आलमीन के फरमान को और सहाबे इकराम में से खुलफाए राशिदीन के फैसलों को, उन लोगों की तौजीहात व तावील को, उन लोगों की सुन्नतों को इख्तियार करके दीन की तकमील करना, वरना तुम लोग गुमराह हो जाओगे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान की रोशनी में अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि सहाबे इकराम ही के दौर में बिदअत की इब्तिदा हो गई थी और उसके बाद सबसे पहली बिदअत जिसका इजहार हुआ, जो जाहिर हुई, वो कदरिया की बिदअत थी, इर्जा की बिदअत थी और तशय्यो और खवारिज की बिदअतें थीं। जिन लोगों ने दीन से खुरूज इख्तियार किया, सहाबे इकराम की तौहीन की, कुरान मजीद पर उंगलियां उठाई, कुरान मजीद की हक्कानियत पर उन लोगों ने शकूक व शुबहात पैदा किए, इसी तरह से तकदीर के मसले में वो लोग मुसलमानों की सफ़ों से अलग हो गए, उन लोगों ने इर्जा इख्तियार करके न जाने कौन कौन से अकायद को इस दुनिया के अंदर आम किया। और उसके बाद एक ऐसा दौर हुआ, ऐसा दौर आया कि जिन अदवार के बाद तीसरी सदी हिजरी के बाद सहाबे इकराम जबकि ख़त्म हो चुके थे, दूसरी सदी हिजरी के बाद सहाबे इकराम मौजूद थे, उसी दौर में बिदआत ने मुख्तलिफ शक्लें इख्तियार करना शुरू कर दी। फिर तसव्वुफ का फितना उठा, कब्र परस्ती का फितना उठा, गैरुल्लाह को अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ शरीक करने का फितना उठा और न जाने कौन कौन से फितने उठते चले गए। इन तमाम के तमाम फितनों में, इन तमाम की तमाम साजिशों में, इन तमाम की तमाम गलत फहमियों में, इन इख्तिलाफात में मुसलमानों को जो दस्तूर बताया गया वो दस्तूर वही है जिस आयत करीमा की तिलावत शुरू में की गई। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया या अय्युहल्लज़ीन आमनु अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम फइन तनाज़अतुम फी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाहि वर रसूल इन कुंतुम तुमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर ज़ालिका खैरुन व अहसनु तअवीला। ए ईमान वाले लाने वालों, अल्लाह रब्बुल आलमीन की, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो, अपने वली अमर की इताअत करो इस शर्त के साथ जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ला ताअता लिमखलूक इन फी मासियतिल खालिक
कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी में किसी मखलूक की फरमाबरदारी करना ये शरीयत इस्लामिया में हराम है। लिहाजा वली अमर जब तक कुरान मजीद सुन्नत रसूल और सलफ सालहीन के फहम के मुताबिक तुम्हारी रहनुमाई करे, तुम्हारे दरमियान फैसले करे, तो उसकी इताअत करो, उसके मुताबिक जिंदगी गुजारो। और अगर ऐसा नहीं करता, तुम्हारे दरमियान इख्तिलाफ हो जाता है नमाज के तरीकों में, हज के तरीके में, ज़कात के मसाइल में, कुरान मजीद की अज़मत के मसाइल में, सहाबे किराम की अज़मत के बारे में, और किसी भी चीज़ में तुम्हारे दरमियान इख्तिलाफ हो जाए, दुनियावी मसाइल हों या दीनी मसाइल हों। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया अगर तुम्हारे दरमियान किसी चीज़ में इख्तिलाफ होता है, फरुद्दूहु इलल्लाहि वर रसूल, वली अमर को खारिज कर दिया गया। फरमाया कि अपने मामलात को, अपने झगड़ों को, अपने इख्तिलाफात को अल्लाह और उसके रसूल की जानिब लौटा दो, कुरान मजीद और सुन्नत रसूल से उसका फैसला तलाश करो, और उसके मुताबिक जब फैसला आ जाए तो उसके आगे सरे तस्लीम खम कर दो। तुम आयत करीमा फला व रब्बिका ला युमिनून हत्ता युहक्किमूका फीमा शजर बैनहुम ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما। इस आयत करीमा को सामने रख करके अपने तमाम मसाइल में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना हकम तस्लीम कर लो, ये कुरान मजीद का फैसला है। इसी तरह से आप देखें रसूम और रिवाज और इस्लाह अकीदा में जमात अहले हदीस की तारीख को अगर देखना हो तो बेशुमार वसाइल और बेशुमार वाकयात मौजूद हैं। आप देखें सहाबे इकराम के दौर में जब तीन सहाबे इकराम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आपकी गैर मौजूदगी में तशरीफ लाते हैं, अम्मा आयशा से दस्तूर पूछते हैं, आपकी ज़िंदगी का तरीक़ा पूछते हैं, तो उसके बाद कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अगले पिछले सारे गुनाह माफ़ थे, इस वजह से आप इतना अमल करते हैं। मैं रात रात भर तहज्जुद पढ़ूंगा, आराम नहीं करूंगा। एक ने कहा कि मैं शादी ब्याह नहीं करूंगा, पूरी जिंदगी इस्लाम की खिदमत में गुजारूंगा। और उसके अलावा एक ने कहा कि मैं रोजाना रोजे से रहूंगा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर दी गई, आपने मिंबर लगवाया, मिंबर लगा करके आपने फरमाया मन रगिब अन सुन्नती फलैस मिन्नी, जो मेरी सुन्नत से रगबत कर जाए, जो उससे पीछे हट जाए, उसमें तब्दीली कर दे, उसमें इजाफा कर दे या उसके अंदर कोई तब्दीली कर दे, वो मुझ में से नहीं है। सुन लो कि मैं रात में सोता भी हूँ, इबादत भी करता हूँ, सुन लो मैं औरतों से निकाह भी करता हूँ, और इसी तरह से इस बात को भी सुन लो कि मैं कभी रोजे से रहता हूँ, कभी बगैर रोजे के रहता हूँ, यही मेरी सुन्नत है। इसमें तब्दीली करना, इसमें हज़्व इजाफा करना, ये इस्लाम की शान के खिलाफ है। आपको मालूम होना चाहिए कि सहाबे इकराम के दौर में अब्दुल्ला बिन मसूद रदी अल्लाह तआला का वो वाकया जिसमें बगदाद या मदीना की किसी मस्जिद में बाज़ लोग बैठे हुए हलका बना करके दाने पर तस्बीहात पढ़ रहे थे, जब उनकी नज़र पड़ती है तो कहते हैं कि ये क्या कर रहे हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात को अभी थोड़ा ही अरसा गुजरा है और तुम लोगों ने दीन के नाम पर नई बातें ईजाद कर ली। ये तरीका, ये वसाइल, ये कैफियत, ये अंदाज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इख्तियार नहीं किया। आप अपने पोरों पर, अपनी उंगलियों पर तस्बीह पढ़ा करते थे, लिहाजा उसी पर पढ़ी जाएं, वही तरीका, वही वसीला इख्तियार किया जाए। इसके अलावा किसी चीज की गुंजाइश शरीयत इस्लामिया के अंदर नहीं है। आप आगे के दौर में आकर के देखें सैयदुत ताबईन सईद इब्न अल मुसय्यिब रज़ियल्लाहु रहमतुल्लाह अलैह 94 हिजरी में जिनकी वफात होती है, इनको बिदआत के खिलाफ उसकी तरवीज को रिवाज देने के लिए कोड़ों की सजा सुनाई जाती है, लेकिन सजा को बर्दाश्त करते हैं, दीन इस्लाम पर आँच नहीं आने देते। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह 189 हिजरी में वफात हुई है, जबरी तलाक के मसले में जितना जबर किया गया, जितना सताए गए, जितनी सजाएं दी गई, ये सारा का सारा इसी जमात अहले हदीस का सरमाया है जो इन बुजुर्गों ने, हमारे असलाफ ने, कुरान और सुन्नत के सच्चे हामिलीन ने, और अपने आप को जमात अहले हदीस या सलफियत या इसी तरह से अथरियत और इस जानिब मंसूब करने वाले इन उलमाए किराम ने ये कारनामे अंजाम दिए। आगे के दौर में आए
इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह 241 हिजरी में वफात होती है। तीसरी सदी के अवाइल में फितने खल्के कुरान का सामना किया। उसमें कहते हैं इतूनी शैअन मिन किताबिल्लाह औ सुन्नत रसूलिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हत्ता अकूल बिह। फितने खल्के कुरान में खल्के कुरान की दलील के लिए मेरे सामने कुरान मजीद की कोई आयत लाई जाए, सुन्नत रसूल की कोई दलील लाई जाए, ताकि उसकी बुनियाद पर मैं फतवा दूं। मैं इस अंदाज से फतवा देने वाला नहीं हूं। इनके शागिर्दों का बयान है, ये भी इसी इन्हीं सिपह सालारों में से एक सिपह सालार थे। कहते हैं कि जिस कोड़े की सजा मारी जाती थी, अगर हाथी को मार दी जाती तो हाथी खशी खा करके बेहोश हो जाता, लेकिन इमाम अहमद बिन हम्बल ने उन चीज़ों को बर्दाश्त किया, बर्दाश्त करके दीन इस्लाम का दिफा किया। ये मामूली गजमत नहीं थी, ये मामूली कुर्बानी नहीं थी, जो इसी जमात की तारीख का एक हिस्सा है। आखिर क्या हो गया है हम लोगों को कि हम इन चीज़ों से इबरत हासिल करके अपनी लाए ज़िंदगी क्यों नहीं तैयार करते? कौन से असबाब हैं कि जिन असबाब की बुनियाद पर हम इस अंदाज की कुर्बानियों का जज्बा अपने नौजवानों में पैदा नहीं करते? अगर नौजवान जज्बातियत में आता है और इसी तरह से उसके अंदर खून खोलता है, तो न जाने कौन कौन से दहशतगर्दी के नाम पर, खुरूज के नाम पर, कौन कौन से फितनों को इख्तियार करके ये पूरी जमात को मशकूक बनाने के लिए हुकूमतों के सामने सबूत मारा फराहम करता है। जबकि ये खुरूज का फितना जमात अहले हदीस के खिलाफ वो फितना था जिसके खिलाफ जमात अहले हदीस ने सबसे पहले कुफ्र का फतवा दिया और उसके खिलाफ पूरी जिद्दोजहद की, पूरी काविशें की। आप आगे के दौर में आ जाएं, अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह 728 हिजरी में इनकी वफात हुई। इनके तलामिजा में से शाम और मिस्र के इलाके से हिंदुस्तान में आने वाले बेशुमार तलामिजा थे, जो शाह मोहम्मद तुगलक के पास आए, उनको अपनी दावत से मुतासिर किया, उनके जरिए हिंदुस्तान में दावत व तबलीग की, और इसी तरह से इन लोगों ने यहाँ सलफियत की तरवीज के लिए पूरे कारनामे अंजाम दिए। और उसके बाद जो लोग यहाँ पर आए, अब्दुल अल्लामा अब्दुल अजीज़ अर्दबीली, शेख अलीमुद्दीन, अल्लामा शमशुद्दीन इब्नुल हरीरी, जो 708 हिजरी में यहाँ पर सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी के पास आते हैं और 400 अहादीस की किताबें अपने जानवर पर लाद करके ला करके यहाँ के बैतुल माल में जमा करते हैं कि जमात अहले हदीस और सलफियत के अकीदे की तरवीज के लिए इनको बुनियाद बनाया जाए। यही इतना नहीं है, इनकी वफात के बाद, मोहम्मद तुगलक की वफात के बाद, फिरोज शाह तुगलक जो 753 हिजरी के अंदर 753 ईस्वी में यहाँ का बादशाह रहा, उसके हाथ में जिमाम आई तो उसने भी मोहम्मद तुगलक के तर्ज पर चलते हुए अल्लामा इब्ने तैमिया के मिशन को आगे बढ़ाया, सलफियत के मिशन को आगे बढ़ाया, बिदआत को ख़त्म करने की तरवीज और जद्दोजहद की, और बिदआत और गलत रसूम और रिवाज को ख़त्म करने के लिए पूरी ताकत का और दलाइल का इस्तेमाल किया। उसके बाद आप देखें मुजद्दिद अल्फ़ेसानी जो 1034 हिजरी के अंदर फौत होते हैं, उसके बाद शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी जिनकी 1762 ईस्वी में वफात होती है, कुरान मजीद का तर्जमा करते हैं। तर्जमा करने के नतीजे में हमारी जमात और हमारी उम्मत और मुसलमानों की एक जमात उनके खिलाफ कुफ्र का फतवा जारी करती है कि कुरान मजीद का तर्जमा नहीं किया जा सकता। ये लोग जो दूसरी किताबों पर एतमाद करें, कुरान और सुन्नत को सानवी दर्जा दें, इन लोगों से और किस बात की उम्मीद रखी जा सकती है? तो इनके खिलाफ फतवा जारी किया गया। हुज्जतुल्लाहिल बालिगा जैसी नादिर किताब इन्होंने तालीफ की अरब में अखलाकी सतह को उठाने के लिए और वहाँ के रसूम और रिवाज को ख़त्म करने के लिए, वहाँ की बिदात को मलियामेट करने के लिए। शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह जो 1206 हिजरी में फौत होते हैं या 1792 ईस्वी में, उन्होंने जो कारनामे अंजाम दिए वो हमसे मख्फी नहीं होने चाहिए। इसी तरह से मियाँ नज़ीर हुसैन मुहद्दिस देहलवी 60 साल तक इल्म हदीस का दर्स दिया दिल्ली की नज़ीरिया की मस्जिद में। बेशुमार मुतालबात आए, बड़ी बड़ी तनख्वाहों की ऑफरें की गईं और उनको कहा गया कि फना जगह मुंतकिल हो जाएं, लेकिन मेरे वालिद गिरामी रहमतुल्लाह अलैह की तहकीक के मुताबिक तन्हा इस आदमी ने 60 साल के इस अरसे में कमो बेश 22 लाख लोगों को अपनी दावत से मुतासर करके पूरी दुनिया के अंदर फैला दिया। और सूरत हाल क्या थी, रात के वक्त में पुरानी दिल्ली के रेलवे स्टेशन पर ये रात भर कुली का काम किया करता था और
किराए के एक कमरे में पूरी जिंदगी गुजार दी, दरसे हदीस देते रहे। दरसे हदीस का फैज इतना पहुंचा कि इनके शागिर्द और शागिर्दों के शागिर्द और उनके शागिर्द आज भी दुनिया के सारे खित्तों में मौजूद हैं, चीन से लेकर के अरब दुनिया। और इनके शागिर्दों के जरिए अरब दुनिया में सलफी तहरीक की जो तंजीमें कायम हुई, अंसार सुन्नत मुहम्मदिया, दारुल हदीस मक्किया, दारुल हदीस मदनिया, और इसी तरह से अफ्रीकी ममालिक में, मिस्र में और मुख्तलिफ इलाकों में जो तंजीमें कायम हुई, वो सब के सब वही अरब थे जो इनसे जानू तलमस तह करके यहाँ से गए थे। और उस तहरीक के नतीजे में इन लोगों ने पूरी दुनिया में सलफियत का एक इनकलाब खड़ा किया, बिदात व खुराफात के खिलाफ एक इनकलाब खड़ा किया। इसी तरह से आप आगे आएं और देखें नवाब सिद्दीक हसन खां रहमतुल्लाह अलैह कन्नौजी को। मैं इख्तिसार से काम लूँगा। सही बुखारी और फतहुल बारी उस दौर में मुफ्त तकसीम की जाती थी। इन्होंने अपने शागिर्दों को मक्का मुकर्रमा भेजा। मक्का मुकर्रमा में इनके शागिर्दों ने दारुल हदीस मक्किया का क़याम किया। वहाँ पर रईसुल मुतवफीन हुनूद बनाए गए और आज तक इन्हीं की नस्लें वहाँ पर तवाफ़ करने वालों की रहनुमाइयाँ करती हैं। ये सारी की सारी दास्तान है। शेखुल इस्लाम अल्लामा सनाउल्लाह अमृतसरी रहमतुल्लाह अलैह को देख लें, कादियानियत की जिन्होंने कमर तोड़ दी, सबसे बड़े मुनाजिर थे। सऊदी अरब में मलिक अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह के साथ मिल करके आलमी पैमाने की खिदमात अंजाम देने वाली शख्सियत। इसी तरह से उसके बाद के अदवार में मौलाना मोहम्मद इब्राहिम आरवी रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना अहमदुल्ला प्रताप गढ़ी रहमतुल्लाह अलैह, जो मियाँ नज़ीर हुसैन मुहद्दिस दहलवी के सिलसिले के हैं, उनके शागिर्द हैं। इनसे सऊदी अरब के एक आलिम दीन अब्दुल्ला करावी ने आकर हिंदुस्तान में, बल्कि दिल्ली में आकर इल्म हदीस हासिल किया और उससे असरात लेने के बाद, मुतासिर होने के बाद सऊदी अरब में 2200 मदारिस उस दौर में कायम किए। ये सारा का सारा फैज इसी जमात को लौटता है। इस जमात को, इस तारीख को याद करने की जरूरत है। आप देखें काजी सुलेमान मंसूर पूरी की तारीख को देखें, मोहम्मद हुसैन बटालवी की तारीख को देखें, अब्दुल अजीज रहीम आबादी को देखें, अब्दुल सलाम मुबारकपुरी को देखें, अबुल कासिफ सैफ बनारसी को देखें, अब्दुल रहमान मुबारकपुरी को देखें, मोहम्मद इस्माइल सलफी को देखें, अब्दुल रज़ाक हमजा को देखें, अब्दुल रहमान यहिया मुअल्लमी यमनी को देखें, अल्लामा अल्लामा शाम मोहम्मद बहजत बैतार को देखें, और मिस्र के मुहद्दिस अहमद मोहम्मद शाकिर की तारीख को पढ़ें, अल्लामा मोहम्मद नासिरुद्दीन अल्बानी को पढ़ें। ये सारे के सारे वही शहसवार हैं जो सलफियत के शहसवार हैं। अल्लामा इब्न बाज रहमतुल्लाह अलैह को देख लें, अल्लामा इब्न उसैमीन को देख लें, अताउल्ला हनीफ भोजियानी को देख लें, उलमाए सादिकपुर को देख लें, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को देख लें। ये सारी की सारी दास्तान इसी जमात अहले हदीस के शहसवारों की है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको कुरान और सुन्नत की बुनियादों पर इन चीज़ों की तरवीज करने की तौफीक अता फरमाए। सूफिया के खिलाफ, मुर्जिया के खिलाफ, मुतजिला के खिलाफ, कब्र परस्तों के खिलाफ, तावीज़ गंडे के खिलाफ, गलत किस्म के हर रसूम और रिवाज के खिलाफ इन लोगों ने अशायरा और मुतजिला के खिलाफ पूरा महाज खड़ा किया। जब भी कोई फितना उठा, इन लोगों ने उस फितने को दबाया। दारुल उलूम देवबंद की तारीख में इनका भरपूर हिस्सा रहा, नदवतुल उलमा की तारीख में भरपूर हिस्सा रहा, जमीयत उलमाए हिंद की तारीख में भरपूर हिस्सा रहा। अहमदिया सलफिया की जब बुनियाद पड़ चुकी और उसके बाद नदवा बनाया जाने लगा, तो लोगों ने खुल करके कहा कि अहमदिया सलफिया के बाद नदवा के क्याम की जरूरत नहीं है। और इसी तरह से रहमतुल आलमीन, जो कि सीरत निगारी की मारूफ किताब है, उस किताब के बाद इन लोगों ने ये कहा कि अल्लामा शिबली नुमानी की किताब की ज़रूरत नहीं है। बेशुमार चीज़ें यहाँ पर लाई गई और इन चीज़ों के ज़रिए से जमात अहले हदीस ने पूरा का पूरा तारीख और पूरी की पूरी दास्तान मुरत्तब की। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब को कुरान और सुन्नत के मुताबिक चलने की तौफीक अता फरमाए। मोहतरम सामईन कराम, तो मैं अर्ज़ ये कर रहा था कि जमात अहले हदीस और सलफ़ी तहरीक की दुनिया की तारीख से लेकर के आज तक बिदआत व खुराफात और गलत अकायद व रसूम के खिलाफ जो जद्दोजहद रही है, उसकी तारीख को हमें समझने की ज़रूरत है। नौजवान नस्ल को उससे वाकिफ़ कराने की ज़रूरत है। माजी करीब में आप मौलाना दाऊ मोहम्मद दाऊद राज रहमतुल्लाह अलैह को देख लें, मौलाना नज़ीर अहमद रहमानी को देख लें, अब्दुर्रऊफ़ रहमानी को देख लें, अब्दुल जब्बार शकरावी को देख लें, अब्दुल सलाम बस्तवी को देख लें,
मौलाना मोहम्मद इकबाल रहमानी को देख लें, मौलाना अब्दुल हमीद साहब रहमानी और मौलाना मुख्तार अहमद साहब नदवी को देख लें, मौलाना अब्दुल वहीद साहब रहमानी को देख लें, बहुत सारे नाम हैं जिनको गिनवाया जाए तो पूरी शब गुजर सकती है, लेकिन इन लोगों की तहरीक, इन लोगों के अमल और इन लोगों की काविशों का जो तकाजा है वो आज नई नस्ल को समझ में नहीं आता। इस वजह से हमारी ज़रूरत है और हमारे अंदर ये शऊर पैदा होना चाहिए कि हम कुरान और सुन्नत की रोशनी में मौजूदा दौर में उठने वाले उन तमाम के तमाम फितनों का दंदाने शिकन जवाब दें जो फितने पाकिस्तान की सरजमीन से मिर्ज़ाइयत की शक्ल में, गामिदियत की शक्ल में, घुम्मन की शक्ल में और इख्वानुल मुस्लिमीन और जमात इस्लामी की शक्ल में सुन्नत के दरमियान, सुन्नत की हुज्जियत में, सही अहादीस में शकूक व शुबहात पैदा करने की शक्ल में मुख्तलिफ इलाकों से उठती हैं। आज नौजवानों के दरमियान, जमात अहले हदीस के अफराद के दरमियान इजाफा बहुत तेज़ी से होता है, मस्जिदें बहुत तेज़ी से तामीर की जाती हैं, लेकिन हमारी बुनियादें, हमारा मनहज, हमारा अकीदा, हमारे जाब्ते और हमारे उसूल खोखले होते चले जा रहे हैं। इनकी तरबियत पर गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है। हदीस व सुन्नत में तफरीक का फितना उठ चुका, उलमा बेजारी का फितना उठ चुका, सूद के नाम पर मुख्तलिफ अंदाज की तिजारत की किस्मों को जवाज फराहम किया जाने लगा, और इसी तरह से उलमा बेजारी का फितना, बेअमली का फितना, शादी ब्याह में गलत अंदाज के रसूम व रिवाज का फितना, जाहिलों को मुफ्ती और आलिम बनाने का फितना, तकफीर और शिद्दत पसंदी का फितना, सेकुलरिज्म के नाम पर फितने, दूसरे मजाहिब से शादियां करना, और यहां तक सूरत हाल है कि हमारे बाज़ कायदीन मिल्लत यहां तक दावा करते हैं कि हम ऐसे सेकुलर हैं कि अपनी बच्चियों की शादी की तीन तीन तारीखें रखी जाती हैं। एक रिवाज उनका गुरुद्वारे में पूरा किया जाता है, एक बार मंदिर में जाकर के निकाह पढ़ाया जाता है, एक बार मस्जिद में उसकी तकमील की जाती है। लानत है ऐसे सेकुलरिज्म पर जिसकी बुनियाद पर हिंदुस्तान के अंदर मुसलमानों को गुमराह करने की साजिशें की जा रही हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको तमाम फितनों के खिलाफ डट करके उनका मुकाबला करने, जमात अहले हदीस की हकीकी तारीख को सुनने और समझने की तौफीक अता फरमाए, हमको इस बात की तौफीक अता फरमाए कि हम अपने असलाफ की तारीख को समझ सकें, उसके तकाजों को अदा कर सकें, कुरान और सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी गुजार सकें। हम जब तक जिए तब तक इस्लाम पर जिए, जब हमारा खात्मा हो तो ईमान पर हो। व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही वसल्लम, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।